कैसे हो रहे? मस्त। गुड मॉर्निंग और नमस्कार दोस्तों। तो एक नए दिन की नई शुरुआत के साथ मैं आ गई हूँ आपके सामने एक नया व्लॉग लेके। मैं स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने YouTube चैनल पे। आज के व्लॉग की स्टार्टिंग हो रही है हमारी 6 बजे से और आज है संडे, पर ना आज हमें स्कूल जाना है क्योंकि हमारे स्कूल में एग्जीबिशन है। तो दिखाऊंगी मैं आपको हमारे स्कूल का एग्जीबिशन आज। और अभी पानी गर्म होने रखा है मैंने नहाने के लिए, मेरा नाश्ता बन रहा है और आज कुछ स्पेशल बन रहा है शायद, मम्मी बोल रही थी। तो आज हमें जाना है स्कूल संडे को और कल मंडे को हमारा ऑफ रहेगा। तो पहले मैं जाती हूँ नहाने के लिए, फिर मिलती हूँ आपको। और पता नहीं कल से ना मेरे टंग में पता नहीं क्या हो गया, छोटे छोटे से दाने हो गए और उससे ना बोलने में इतनी दिक्कत हो रही है। तो कोई सोच रहा होगा कि मेरी जुबान लगती है बोलने में, पर ऐसा नहीं है। तो अभी मैं नहा के आ चुकी हूँ और जितना भी मेरा ब्रेकफास्ट था मम्मी ने सारा टिफिन में पैक कर दिया। तो मेरे लिए अभी खाने के लिए कुछ भी नहीं बचा, तो मैं टिफिन में से ही निकाल के पहले खा लेती हूँ और उसके बाद खाना खाने के बाद रेडी होते हैं, दिखाते हैं आपको क्या बनाया है आज। तो आज बनाया है मम्मी ने आलू मेथी की सब्जी और पूड़ी। तो तब तक मैं अपने नाश्ते का लुत्फ उठाती हूँ, फिर स्कूल भी जाना है ना, जल्दी जल्दी खाते हैं फिर मिलते हैं आपको। तो दोस्तों मैं रेडी हो चुकी हूँ स्कूल जाने के लिए, साड़ी वाड़ी डाल ली है। तो एक बार दिखाते हैं आपको अपना लुक। तो ये रहा हमारा ग्राउंड जहाँ पे टेंट वेंट तो कल ही लग चुका था और बाकी सारी प्रिपरेशन हो रही है अभी। Working model of respiratory system. The primary function of the system is to include oxygen in our body and expel carbon dioxide from the body. The respiratory system and lungs allow us to breathe. We bring oxygen into our body, inhale and send carbon dioxide out. Exhale. The plants absorb carbon dioxide and give us fresh oxygen. The respiratory system includes nose, mouth, lungs, windpipe. The material used in this model are cardboard, tar paper, pipe and balloon. Thank you. Show how it is working. Division. Our model is 3D shapes, which is from maths. 3D shapes are solid shapes or figures that have three dimensions. Generally, length, breadth, and height are the dimensions of 3D shapes. Some name of 3D shapes are cube, void, cone, cylinder, and sphere. Ice cream cone is the best example of cone shape. Model name is parts of speech, which is from English. Now I am explaining about my model. There are 8 parts of speech. They are noun, pronoun, verb, adverb, adjective, interjection, conjunction, and preposition. Noun is the name of any person, place, animal, or thing. Example, Ram is going to school. Ram and school are here now. Pronoun, she is going to school. She is used in the place of noun. Verb defines work. Example, she is dancing. Adverb,
Adverb defines more about verb. Example, she danced very beautifully. Okay. I have made the model of photosynthesis. The process by which green plants and certain other organisms transform light energy into chemical energy. During photosynthesis, in green plants, light energy is captured and used to convert water, carbon dioxide, and minerals into oxygen and energy rich organic compounds. The process by which plants make their own food using carbon dioxide, chlorophyll, water, in the presence of sunlight is known as photosynthesis. Okay. Can you please tell me what is the use of these leaves in photosynthesis? There are chlorophyll in leaves. Chlorophyll is used to prepare food in plants. And capital. India has 22 states and 8 union territories having a different capital. Each state having its own administrative, legislative, and judicial capital. The head of the states are governor. Ma'am, I can play a game with you. Can you please tell me what is the capital of Rajasthan? I don't know about it. Can you please tell me? Ma'am, like when there is Rajasthan, when put ma'am wrong capital and the light is not on. When we put ma'am right capital, the light is on. Okay, the light will be on. Okay. Can you please tell me the capital of Madhya Pradesh? Ma'am, the capital of Madhya Pradesh is Bhopal. Okay, how it works? Show me. Ma'am, like ma'am there is Madhya Pradesh. And ma'am, we can put ma'am the pen in Bhopal. And the light is on, ma'am. So, ma'am, when light is open, then this means the capital is right. Our model is this type of angle, which is for math. So, may I explain something about my model? Yes, sure. से बनती है कोण निम्नलिखित छह प्रकार के होते हैं फर्स्ट एक्यूट एंगल ऐसे कोण जिनका मान 90 डिग्री से कम होता है सेकंड ऑब्ट्यूज एंगल ऐसे कोण जिनका मान 90 डिग्री और 180 डिग्री के बीच होता है थर्ड राइट एंगल ऐसे कोण जिनका मान 90 डिग्री के बराबर होता है फोर्थ स्ट्रेट एंगल ऐसे कोण जो 180 डिग्री के बराबर होते हैं फिफ्थ रिफ्लेक्स एंगल ऐसे कोण जो 180 डिग्री से बड़े होते हैं और 360 डिग्री से छोटे होते हैं उन्हें रिफ्लेक्स एंगल कहते हैं सिक्स्थ कंप्लीट एंगल ऐसे कोण जो 360 डिग्री के बराबर होते हैं Sure. The international relationship chart is a table that is used to identify the depth of each region as per the international number system. The places are birds, tens, hundreds, thousands, 10,000, 100,000, and so on. Indian national chart is a chart that reflects the Indian nation. The places are tens, hundreds, 10,000, My model name is types of triangle. A triangle is a shape that has three sides and three vertex and some types of triangle is 80 degree. Acute angle triangle. That is acute angle. Put that point also, na? This is acute angle. Yes. All three angles of an acute angle triangle measure less than 90. Right angle triangle. One angle of a right angle triangle measures 90. Equilateral triangle.
an equilateral triangle, it's a triangle that has three equal sides. An isosceles triangle is a triangle which has two equal sides. संज्ञा की परिभाषा किसी व्यक्ति वस्तु स्थान या भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। संज्ञा के तीन भेद होते हैं व्यक्तिवाचक, जातिवाचक, भाववाचक। व्यक्तिवाचक इन शब्दों से वस्तु अथवा स्थान का बोध होता है, व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। उदाहरण जैसे जवाहरलाल नेहरू ताजमहल, क्योंकि इनको पूरी दुनिया जानती है, ये विशेष व्यक्ति और स्थान है। जातिवाचक संज्ञा जिन संज्ञा शब्द से किसी संपूर्ण जाति या वर्ग का बोध होता है उन्हें जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। उदाहरण टीचर मैम बच्चों को पढ़ा रही है। भाववाचक जिन संज्ञाओं से किसी गुण दोष आदि का बोध होता है उन्हें भाववाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे हंसना, मोटापा, रोना, खेलना आदि। धन्यवाद। थैंक यू। ज्वालामुखी एक पहाड़ है जिसके नीचे केवल लावा का तालाब है। जब लावा नीचे ऊपर की ओर जब पड़ता है तो यह लावा का A volcano is a mountain where molten rocks erupt through the surface of the earth. The lava is extremely hot. Some volcanoes erupt in explosions and then some release magma quietly. दुनिया भर में 500 से भी ज्यादा सचिन ज्वालामुखी हैं। The circle of volcano is referred to as the ring of fire. Thank you. भूख कर लोग। कैसे हो रहे? मस्त। आपको कैसे लगे? आपको outstanding। मजा आ गया। बहुत टाइम हार्ड वर्क के बाद हमें ये गाइज अभी क्या हुआ ना, मैं छत पे आई दौड़ दौड़ के। मैं चेंज भी नहीं किया स्कूल से, जस्ट अभी आई रही हूँ दौड़ दौड़ के। मैं छत पे आई, मौसम ख़राब हो रहा था बारिश का जैसा, तो कपड़े उठाने के लिए आई। और अब देखो मतलब आधी जगह पे बादल लगे हुए हैं और आधी जगह पे धूप आ रखी है। समझ ज़्यादा कपड़े उठाऊँ। अब आई गई हूँ तो कपड़े उठा ही देती हूँ। तो अभी जाके फ्री हुए हैं, एग्जीबिशन वगैरह सब फिनिश हो गया है। तो मुझे ना ज़्यादा तो और जगह मतलब दूसरी क्लासेस में जाने का मौका नहीं मिला, उनसे उनकी वीडियोस वगैरह बनाने का मौका नहीं मिला। तो मैंने बस अपनी अपनी क्लास की जो जो बच्चों ने बनाया था जैसा भी अपने हिसाब से उन्होंने ठीक ही बनाया था, तो मैंने उनकी वीडियो बनाई बस। आई होप कि आपने इंजॉय किया होगा उसको भी। और पीछे से देखो बंदर आ रहे हैं, मैं बोली जा रही हूँ पीछे से मेरे बंदर देखो भाई साहब। 1 2 एक वहाँ बैठा है, 3। और अगर इन्होंने मुझे देख लिया ना तो सीधा अटैक करेंगे। ऐसे अच्छा मैं अंदर चली जाती हूँ अभी। तो दोस्तों रात का खाना हमारा हो गया है और आज हमने बनाई थी हरी सब्जी जो कि घर की थी, इतनी टेस्टी होती ना घर मतलब घर की सब्जियों की बात ही अलग होती है ना। और ऑयलिंग भी मैंने कर दी है क्योंकि बाल धोने के बाद रात को मैं ऑयलिंग ज़रूर करती हूँ। फिर जब तक बाल नहीं धोती हूँ तो ऑयल ऐसे ही रहता है मेरे बालों में, क्योंकि बिना ऑयलिंग किए मेरे बाल बनते भी नहीं है, बट पता भी नहीं चलता मेरे बालों में क्योंकि ना ऑब्जर्व कर लेते हैं सारे मतलब जड़े सारा तेल ऑब्जर्व कर लेते हैं। और ना 2-3 दिन से पता नहीं मेरे फेस पे दाने दाने से हो रहे हैं, यहाँ गाल में भी हो रहा है, फोरहेड में भी, और यहाँ पता नहीं कैमरे में दिख रहा है नहीं दिख रहा है। तो किसी को यार इसका उपाय पता होगा तो मुझे कॉमेंट कर देना प्लीज़, क्योंकि हमारे घर में ना जल्दी शादी है और मैं चाहती हूँ बहुत ज़्यादा सुंदर दिखूँ मैं, तो प्लीज़ कर देना। क्योंकि ना
मेरे को मेकअप से स्मार्ट नहीं दिखना, जैसी नेचुरल मैं हूँ वैसी मेरे को स्मार्ट दिखना है। और मैं फेस पे सोप वगैरह भी यूज़ नहीं करती हूँ, ना फेस वॉश कुछ भी यूज़ नहीं करती हूँ, नॉर्मल मैं वाटर से ही वॉश करती हूँ। पर पता नहीं दो तीन दिन से क्या हो रहा है, मेरे फेस में ना दाने हो रहे हैं और मुझे बहुत ज़्यादा टेंशन हो रही है कि मतलब ऐसे ही होता है, पता है मेरे साथ ऐसा ही होता है ना, नॉर्मली ना मैं बहुत अच्छी रहूँगी और जैसे कोई फंक्शन वगैरह होता है ना मेरे फेस में कुछ ना कुछ हो जाता है जिससे कि मैं अच्छी नहीं दिखती हूँ। मैं सीरियसली बता रही हूँ, जो तो मेरे रिलेटिव हैं उनको पता चल गया होगा मैं किस बारे में बात कर रही हूँ करके, क्योंकि मेरे साथ हमेशा ही ऐसी होता है कि जब भी कोई फंक्शन वंक्शन होता है ना तो मेरे फेस में कुछ ना कुछ हो जाता है। तो अभी मैं ना बहुत डरी हुई हूँ, तो मैं सोच रही हूँ कि यार जल्दी जल्दी सही हो जाए। तो प्लीज़ उम्मीद है आपको आज का ब्लॉग पसंद आया होगा। अगर आपको आज का ब्लॉग पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना और शेयर जरूर कर देना। अब मिलते हैं आपसे नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।